Yes, Zahir, are you doing it? I think there's some issue. So, Safa, you can do it. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahu al-azim. Subhanallah. I'm just noting your name for the attendance and then I'm going to just begin with. Meanwhile, what you all can do, I'm sharing the screen with you. The syllabus for fall term is same for O1 and O2, okay? Geography. Today, I'm taking a geography class. Varna, mainly it happens that on Monday, we do go for a history. So, let's see. Today, I have started with geography. And your fall term syllabus will include mineral resources and power resources. These two chapters will be covering in this term. And I will prefer that if while you are studying geography, you take these two chapters together. Okay, because these two chapters are interrelated. Same goes for agriculture and fishing. Those two chapters are interrelated. So, meanwhile, I would like you all to just write down the syllabus. एक और बात ये कि आप लोगों ने अपनी जो जर्नल्स हैं न्यू जर्नल्स हैं वो कलेक्ट करने हैं स्कूल से एंड यू विल बी इनफॉर्म्ड रिगार्डिंग इट अकॉर्डिंगली बट आई एम टेलिंग यू बिफोर कि जब आपके पास न्यू जर्नल आ जाए आपने फर्स्ट पेज में आप लोग सबको पता है जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको तो मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं मेरे ख्याल से सभी पुराने फर्स्ट पेज में आपने अपना नाम लिखना होता है यू नीड टू मेंशन योर क्लास एंड सब्जेक्ट देन द सेकंड पेज फ्रॉम द सेकंड पेज यू विल बी मेकिंग इंडेक्स You will be making three page index. One will be a fall term, then spring term, and then summer term. And then after that index page, you are going to make the title page of the fall term. And after that, you are going to write down the fall term syllabus that I have shown on screen. So meanwhile, you can write it down somewhere in your rough copy so that you can copy it down neatly in your notebooks. Your copy presentation matters a lot, so make sure you all do it very neatly. When you're done, just show me with thumbs up so that I can move on to explanation of these chapters. Okay, Insha has done. Safa has done, Suhaib has done. जवाद बेटा व्हाट यू आर सपोज टू डू आपको स्क्रीन में जो है वो सिलेबस नजर आ रहा होगा फॉल टर्म का ऑफ ज्योग्राफी व्हाट यू आर सपोज टू डू आप इसको कहीं किसी नोटबुक में लिख लीजिए योर फॉल टर्म सिलेबस इंक्लूड्स द टू चैप्टर मिनरल रिसोर्सेज एंड पावर रिसोर्सेज और जब आपके पास नोटबुक आ जाए तो आप उसको उसमें लिख लीजिएगा आपको पता है किस तरीके से न्यू नोटबुक स्टार्ट करनी होती है तो आप पुराने स्टूडेंट हैं मुझे दोबारा से सब बताने की जरूरत नहीं है ठीक है वैसे मैंने रिकॉर्डिंग जब शेयर होगी तो आप उसमें देख सुन सकते हैं मैंने इसमें बता दिया है ऑलरेडी सिंस यू हैव जॉइंड लेटली ज़हीर हैज डन एज वेल किरत हैज डन एज वेल Sameen has done as well. बुक का नाम तो आप लोगों को पता है ना एनवायरमेंट ऑफ पाकिस्तान बाय हुमा नाज सेठी मेरे ख्याल से सबके पास बुक है अभी वो न्यू स्टूडेंट तो है नहीं इस वक्त यहाँ पे अरीबा वेलकम टू क्लास O1
For those of you, for those students who belong to O1, let me introduce you to Adiba Khan. You must be familiar with her. She used to be in class 7O. Now she is in O1. She has skipped class 8O and she is willing to continue with O syllabus. So Adiba will be with you guys in O1 now. Okay. Azhan and Stella, just write down the syllabus quickly later. Geography syllabus. Let me know then. Done? Okay, Azan still has also written, so for those who are still doing, maine chat mein share kar diya, theek hai. वो चैट में से देख लें बिकॉज आई नीड टू मूव ऑन नाउ. ओके, अच्छी बात ये है कि एक ही मेरे ख्याल से दो या तीन आप लोगों के स्लाइड्स हैं, कलेक्शन ऑफ पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस हैं, जिसमें से आप लोगों को और दोनों चैप्टर्स अलाइंड है, यानी अलग अलग नहीं है कि मिनरल रिसोर्सेज के लिए आपको अलग स्लाइड्स पढ़नी पड़ रही है, पावर रिसोर्सेज के लिए अलग पढ़ी. सो बोथ दीज चैप्टर्स आर अलाइंड, दे आर टुगेदर एंड दिस विल मेक यू अंडरस्टैंड दीज चैप्टर्स वेरी नाइसली बिकॉज दीज टू चैप्टर्स आर इंटर रिलेटेड. एंड जब आप लोग पास पेपर भी कर रहे होंगे तो आप लोगों को इस चीज का अंदाजा होगा कि पावर रिसोर्सेज और मिनरल रिसोर्सेज के जो क्वेश्चंस हैं वो साथ आते हैं अमूमन और इंटर रिलेटेड होते हैं. ठीक है, सो लेट्स बिगिन विद द वेरी फर्स्ट स्लाइड. व्हाट इज एनर्जी? वेल, ऑल फॉर्म्स ऑफ एनर्जी कैन बी चेंज्ड इनटू पावर. ओके, and you all know that energy can neither be created nor it could be destroyed. It can be transferred from one form to another form, isn't it? You must have studied in your physics that energy is converted from one form to another form, like kinetic energy can move into, can convert it into sound energy. If you are playing a drum, you are moving your hands, you are converting kinetic energy into sound energy. So it is converted from one form to another, but it can neither be created nor it could be destroyed. And what is power? Power is equal to aap padhenge physics mein energy per unit time, work done over time. So it could be converted, it could be changed into power as well. Energy is found in nature both in renewable and non-renewable form. एनर्जी जो है वो दो फॉर्म्स में पाई जाती है हमारे एनवायरनमेंट में. एक फॉर्म है रिन्यूएबल फॉर्म और दूसरी फॉर्म है नॉन रिन्यूएबल फॉर्म. कुछ बच्चों को पता होगा कि रिन्यूएबल फॉर्म क्या चीज है और नॉन रिन्यूएबल फॉर्म क्या चीज है. हु इज गोइंग टू टेल मी? Miss, renewable resources are the resources which are which does not finish. They are made again and used again, and non-renewable resources are, for example, they cannot be used again. Yeah, they get finished, okay, from the environment, and they cannot be made over and over again. Whereas renewable could be used over and over again, and it's not finished from the environment. For example, like sunlight. Sunlight is
countless amount of it, right? In everyday life, we cannot count how much sunlight we are getting every day. It's renewable. You make solar energy out of it. You can generate electricity out of it. Wind energy, uncountable. Coastal areas mein wind turbines wagaira installed hote hain kyunki wahan pe bahut zyada wind ki speed hoti hai. Jitni zyada wind ki speed hogi utna hi zyada wind turbines ki madad se jo hai wind ke jo panels hain wo move karenge and ultimately more wind energy is going to be generated. Water energy is hydroelectric power stations are installed in mountainous areas jahan pe dams ki madad se aur turbines ki madad se aur generator ki wajah se electricity generate hoti hai. Theek hai, non renewable on the other hand like fossil fuels they and nuclear energy they get worn out and mainly agar main baat karu fossil fuels ki like coal oil and gas to ye ek kuch khas miqdar mein paaye jaate hain aur jo hai ye agar khatam ho jaye to fir aapko jo hai dusre country se import karna padta hai jis tarike se hamare mulk mein इसको एक्सप्लोर करना पड़ता है बहुत ज्यादा एक्सप्लोर करने में इन्वेस्टमेंट होती है पैसे लगते हैं फॉर एग्जांपल इन पाकिस्तान हो सकता है हमारे पास गैस रिजर्व हो ऑयल रिजर्व हो लेकिन उसमें हम लोग इतना एक्सप्लोर नहीं कर रहे व्हाई बिकॉज उसमें अच्छा खासा अमाउंट लगता है पैसे लगते हैं मोर ओवर देयर इज अ लैक ऑफ विल एज वेल लैक ऑफ कंसर्न प्रीवियस गवर्नमेंट्स की तरफ से इतना ज्यादा फोकस नहीं किया गया इस एरिया की तरफ अब जो गवर्नमेंट है वो उस पे उसके बारे में सोच रही है कि और एक्सप्लोर करना चाहिए ठीक है सो लैक ऑफ विलिंगनेस वाज द प्रॉब्लम लैक ऑफ इन्वेस्टमेंट शॉर्टेज ऑफ इन्वेस्टमेंट वाज द प्रॉब्लम लैक ऑफ रिसोर्सेज वाज द प्रॉब्लम ठीक है तो ये सारे इश्यूज थे जिसकी वजह से इतना ज्यादा एक्सप्लोर नहीं किए गए रिसोर्सेज जिसके आप नतीजा देख रहे हैं कि हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी के जो है वो शॉर्टेजेस हो रही हैं क्योंकि हम लोगों का जो है मेजर पावर जनरेशन का सेक्टर जो है वो थर्मल पावर पे भी डिपेंड करता है और थर्मल पावर स्टेशन के जो रिसोर्सेज हैं वो रॉ मटेरियल्स हैं वो कोल ऑयल एंड गैस है राइट और आपके जो डेली फ्यूल्स व्हीकल्स वगैरह में जो यूज हो रहे हैं सीएनजी वगैरह वो भी फ्यूल है ठीक है दैट इज ऑल्सो अ फॉसिल फ्यूल दैट वी गेट फ्रॉम यू नो बलोचिस्तान एरिया तो वो भी एक लिमिटेड स्टॉक है इसलिए उसको जो है बहुत केयरफुली यूज किया जाता है कि भाई वो खत्म ना हो जाए खत्म हो गया तो फिर हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा दैट विल बी कॉस्टली नाउ कम टुवर्ड्स फर्दर एक्सप्लेनेशन ऑफ वन ऑफ द फॉसिल फ्यूल दैट इज कोल जाफिर ने अभी ज्वाइन किया है जरा आ जाए मैं क्लास में फिर मैं कंटिन्यू कर या फिर बेटा व्हाई यू आर लेट सो कॉल क्लास ज्वाइन आप लोग टाइम पे किया करें क्योंकि अगर स्टार्ट का आप लोग लेक्चर मिस आउट कर लोगे तो फिर आगे का आप लोगों को समझ में नहीं आएगा आई हैव रीशेयर्ड द सिलेबस ऑफ द फॉल टर्म या फिर एंड दोज ऑफ यू हैव ज्वाइन राइट नाउ दे मे राइट डाउन द फॉल टर्म सिलेबस एंड मे कंटिन्यू विद द लेक्चर how coal is formed that's the main thing form kaise hota hai banta kaise since it's a natural process coal is formed by the decomposition of vegetative matter like swamp forest in a period of millions of years yani masla kya hai fossil fuels kyun limited quantity mein hote hain ya fir kyun itna zyada hum pareshan hote hain ki agar ye khatam ho gaye to fir jo hai hame import karna padega because it takes time to be you know made to be converted into a fuel and how it is made coal is formed from the decomposition of vegetative matter jo aapke vegetative content hota hai like swamp forest ya forest ka jo vegetative matter hota hai ya plants ka jo content hota hai uski decomposition se jo ke bacteria karte hain uski decomposition ke baad millions of years ke baad coal form hota hai so obviously ek cheez jo itne saalon ke baad jo hai wo बन रही है वो कीमती हो जाती है फिर उसको दोबारा इतने साल लगेंगे वापस बनने के लिए ठीक है सो इफ यू वांट टू आस्क समथिंग यू रेजिंग हैंड दैट ओके तब आगे आ जाते हैं देयर आर फोर टाइप्स ऑफ कोल एंथ्रासाइट जो होते हैं वो बेस्ट क्वालिटी कोल होते हैं अगर आपके पास बुक हो
मेरे पास एक्चुअली बुक इस वक्त सामने नहीं है, लेकिन आपके पास जरूर होगी, आप उसमें देख सकते हैं कि जो है वो डायग्राम दी हुई होगी और एक चार्ट होगा आपकी बुक में ना, और उसमें जो है ये टाइप्स दी हुई है मेरे ख्याल से मिनरल रिसोर्सेज के चैप्टर में, जो फर्स्ट टॉप क्वालिटी पावर रिसोर्सेज है. एग्जैक्टली, पावर सोर्सेज मिनरल रिसोर्सेज दोनों इंटर रिलेटेड चैप्टर्स हैं, तो दोनों में से किसी एक में जो है वो चार्ट गिवन होगा. जो बेस्ट क्वालिटी आपका कोल है वो एंथ्रासाइट है. वो बेस्ट क्वालिटी क्यों है? क्योंकि उसमें हाई कार्बन कंटेंट है. तो इसका मतलब ये है कि जिस जो है वो फ्यूल में हाई कार्बन कंटेंट होगा उसकी हीटिंग वैल्यू ज्यादा होगी, ज्यादा हीटअप होगा, ज्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस करेगा. ठीक है, मेनली पाकिस्तान क्यों जो है ड्रॉबैक ये है कोल का, कि पाकिस्तान के पास जो है वो पुअर क्वालिटी कोल अवेलेबल है, इतने अच्छे क्वालिटी कोल नहीं अवेलेबल. जो अवेलेबल है उसको हम माइनर वर्क के लिए यूज कर रहे होते हैं, मेजर इंडस्ट्री थर्मल पावर जनरेशन के लिए हम उसको यूज नहीं कर रहे होते. सेकेंड क्वालिटी इज बिट्यूमिनस, ये भी गुड क्वालिटी कोल है लेकिन बेस्ट क्वालिटी नहीं है लाइक एंथ्रासाइट. इसमें भी हाई कार्बन कंटेंट होते हैं लेकिन नॉट एज मच एज एंथ्रासाइट. लिग्नाइट हैज मोर मॉइस्चर एंड ऐश इन इट, तो इसलिए क्योंकि इसमें मॉइस्चर कंटेंट थोड़ा ज्यादा है इसलिए इसकी जो हीटिंग वैल्यू है वो कंपैरेटिवली थोड़ी कम होती है और इसमें कार्बन कंटेंट भी कम है इस वजह से. पीट जो है वो फर्स्ट स्टेज ऑफ फॉर्मेशन ऑफ कोल है. जब कोल बन रहा होता है तो उसका जो फर्स्ट स्टेज फॉर्मेशन होता है वो पीट कहलाता है, और ये हाईली वेजिटेटिव कंटेंट होता है इसका, और इसमें बहुत ही ज्यादा लो कार्बन कंटेंट पाया जाता है. यानी इनिशियल स्टेज में जब कोल फॉर्म हो रहा है तो ये उसको कहते हैं पीट. ठीक है, क्लियर है? यहाँ तक क्लियर है सबको? यस मिस. अब हम आगे आ जाते हैं कोल की ट्रांसपोर्टेशन की तरफ. ठीक है, कोल को किस तरीके से हम मूव करते हैं फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर? इट इज ट्रांसपोर्टेड विद द हेल्प ऑफ ट्रॉलीज, ट्रक्स और डोंकीज फ्रॉम इनसाइड टू आउटसाइड ऑफ अ माइन. आपको पता है ये माइनिंग इंडस्ट्री से रिलेटेड है. इसको पहले एक्सप्लोर किया जाता है, एक्सप्लोर करने के बाद इसको एक्सकवेट किया जाता है, निकाला जाता है. अभी हम पढ़ेंगे इसी स्लाइड में आगे कि किस तरीके से एक्सकवेशन होती है, किस तरीके से इसको निकाला जाता है. ठीक है, तो जब वंस द कोल इज you know explored and once it is identified, the location is identified, then mining activities occurred, it is excavated, and once it's excavated it is transported with the help of trolleys and trucks, or if it's really lack machinery and vehicles, then it is excavated with the use of donkeys. From outside the mine, it is transported to industries with the help of either road transport, example by trucks, or by rail transport, as it is cheaper over longer distance and can carry large amount of coal. जब वो mine से बाहर आ जाता है, मतलब within a mine तो trolleys, trucks और donkeys वगैरह की मदद ली जा रही है. ठीक है, जब mine से बाहर आ चुका है coal, जब निकाल लिया गया है, excavate कर चुके हैं हम उसको, उसके बाद उसको इंडस्ट्री तक कैसे पहुंचाया जाएगा? इंडस्ट्री तक पहुंचाने के लिए आपके पास जो है वो व्हीकल्स का होना जरूरी है. आप जो है व्हीकल्स के थ्रू, रोड ट्रांसपोर्ट के थ्रू, लाइक ट्रक्स हो गए, आप उसको ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं टू द डिजायर्ड इंडस्ट्री, या फिर रेल ट्रांसपोर्ट के थ्रू भी आप कर सकते हैं ट्रांसफर, क्योंकि वो थोड़ा रेल ट्रांसपोर्ट चीपर होता है और लॉन्गर डिस्टेंस के लिए इन कंपेरिजन टू द. और आप उसमें जो है बल्क क्वांटिटी कोल को कैरी भी कर सकते हैं रेल में ना, तो एक तरीके से आपके पास एक एज होता है जब आप रेल ट्रांसपोर्ट को यूज कर रहे होते हैं. यूजेस ऑफ कोल, क्या एडवांटेजेस हैं कोल के? इन आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री टू सेपरेट आयरन फ्रॉम आयरन ओर थ्रू स्मेल्टिंग. आयरन ओर अगर आप लोगों को पता हो, आप लोग पढ़ोगे केमिस्ट्री में कि ये बेसिक जो प्योर फॉर्म ऑफ आयरन होता है ना वो आयरन ओर कहलाता है, और इन ऑर्डर टू सेपरेट आयरन फ्रॉम दैट प्योर फॉर्म ऑफ आयरन ओर वी मेक यूज ऑफ कोल. ठीक है, और इसकी डिटेल भी होती है, स्मेल्टिंग का प्रोसेस वगैरह वो आप लोग केमिस्ट्री में पढ़ोगे. यूज एज फ्यूल इन थर्मल पावर स्टेशन टू प्रोड्यूस स्टीम फॉर इलेक्ट्रिसिटी, बट या फॉर स्टीम के लिए जो है थर्मल पावर स्टेशन में यूज होता है, लेकिन इतना ज्यादा यहाँ पे यूज नहीं होता बिकॉज
of low heating value of coal or poor quality coal available in Pakistan. Used as raw material in brick kiln, ceramic and fertilizer industry. वहाँ पे as a raw material use होता है, ठीक है? Used domestically and commercially for heating and cooking. ये बात तो आप सबको पता है, अभी सबके घर में barbecue वगैरह हो रहे होंगे, सबने coal का इस्तेमाल किया होगा. So it is used domestically as well as commercially. Briquetting is a process. इसकी detail में हम जाते हैं अभी. लेकिन इससे पहले आप लोग जरा basic के points जो हैं वो याद कर लिए, ठीक है? अच्छा जी, थोड़ा सा रिकॉल कर देती हूँ मैंने. अच्छा, प्रीवियसली हमने जो अभी मैंने थोड़ा सा प्रिसाइजली डिस्कस किया था कि आपके जो है कोल के को एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है तीन प्रोसेसेस से, शाफ्ट माइनिंग, एडिट माइनिंग एंड ओपन कास्ट माइनिंग. इसकी डिटेलिंग की तरफ अब चलते हैं. शाफ्ट माइनिंग में वर्टिकल शाफ्ट डग होते हैं टुवर्ड्स द कोल सीम्स. डायनामाइट यूज किया जाता है ताकि आप कोल सीम्स को एक तरीके से जो है एक्सप्लोर करके जो है वो कोल आप हासिल कर सको कोल को. पिक एंड शॉवल मेथड इज यूज्ड. Coal with the help of trolleys is brought to the main shaft and is then lifted up with the help of an elevator. जब coal को आप जो है coal seam में से कैसे transport करते हो, अभी हमने transportation का पढ़ा था, coal का पूरा process. Within a mine, coal transport is transported with the help of trolleys and you know donkeys and all. तो trolleys की मदद से जो है वो coal को आप coal seam में से मेन शाफ्ट की तरफ लेकर आते हैं और फिर मेन शाफ्ट से उसको लिफ्ट किया जाता है एलिवेटर की मदद से. आप डायग्राम अगर देख रहे हो तो अगर आप पिक्चर अपने जहन में रखेंगे तो आपके लिए एक्सप्लेनेशन बहुत इजी हो जाएगी, ठीक है? इजी है, मुश्किल तो नहीं लग रही है कोई चीज? नो मिस. अब नेक्स्ट पे आ जाते हैं हम. एडिट माइनिंग. एडिट माइनिंग में हॉरिजॉन्टल शाफ्ट डग होते हैं. इस तरह शाफ्ट माइनिंग में वर्टिकल शाफ्ट डग होते हैं ना, एडिट में हॉरिजॉन्टल डग होते हैं इनटू द ग्राउंड. और इसमें बहुत सारे शाफ्ट भी डग हो सकते हैं एट डिफरेंट लेवल. लेवल मींस के अकॉर्डिंग टू द हाइट, ठीक है? बहुत डीप भी हॉरिजॉन्टल शाफ्ट डग हो सकते हैं, मिडिल लेवल पे भी डग हो सकते हैं और नियर द सरफेस भी हो सकते हैं. लेकिन अमूमन नियर द सरफेस के लिए आप जो है वो ओपन कास्ट माइनिंग की तरफ जाते हैं. इसमें भी डायनामाइट का यूज किया जाता है इन ऑर्डर टू एक्सप्लोर दैट एरिया दैट पर्टिकुलर माइन, ताकि आप एक्सट्रैक्ट कर सको आसानी से कोल को. इसी तरीके से ट्रॉलीज की मदद से कोल को जो है वो नियर द सरफेस लाया जा सकता है. उसके बाद ओपन कास्ट माइनिंग. पिक एंड शॉवल मेथड इज यूज फॉर ब्रेकिंग द कोल सीम्स थ्रू डायनामाइट एक्सेट्रा एंड इज देन ट्रांसपोर्टेड बाय रोड रेलवे to the industries. Pick and shovel method क्या है? Simply जो है वो जब उसको dynamite के through break कर दिया जाता है तो near the surface जो है जो आपका coal होता है वो आसानी से मौजूद हो जाता है, आपको नजर आ रहा था, आप उसको आसानी से scoop out कर सकते हो, extract कर सकते हो and then it could be easily transported with the help of roads and railways towards the industries. See, अगर आपने transportation वाली चीज अच्छे से समझ ली तो आपके लिए ओपन कास्ट माइनिंग, शाफ्ट माइनिंग और एडिट माइनिंग को एक्सप्लेन करना इतना मुश्किल नहीं होगा. और डायग्राम अगर ध्यान में रखोगे जो बुक में दी हुई है, सो इट बिकम्स रियली इजी टू रिमेम्बर. अब आ जाते हैं व्हाई कोल इज इम्पोर्टेंट. अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के लिए इतना ज्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में जो है हमारे पास सिर्फ अराउंड 3.5 मिनट रह गए. तो कोल पाकिस्तान के लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि यहाँ पे लो क्वालिटी कोल मौजूद है. क्योंकि लो क्वालिटी क्यों? क्योंकि कार्बन कंटेंट कम पाया जाता है और ऐश और मॉइस्चर ज्यादा पाया जाता है. अच्छा, इम्पोर्टेड. व्हाई इट इज इम्पोर्टेड, सॉरी मैंने इसको इम्पोर्टेंट कर दिया. व्हाई इट इज इम्पोर्टेड, क्यों हम उसको बाहर से जो है इम्पोर्ट करते हैं? क्योंकि पाकिस्तान में लो क्वालिटी कोल पाया जाता है और जो है
इसलिए भी पाया जा इसलिए भी हम उसको इम्पोर्ट करते हैं ताकि हम उसको पुअर क्वालिटी कोल के साथ मिक्स करके उसका एक अच्छा ब्लैंड बना सके ताकि हम उसको एज अ फ्यूल यूज कर सकें. ठीक है. इसके अलावा ये कि डिफिकल्ट टू माइन कोल रिजर्व्स इन पाकिस्तान ड्यू टू थिन सीम्स एंड लैक ऑफ मशीनरी इंफ्रास्ट्रक्चर एंड एज वेल एज फंड्स एग्जाम्पल रोड्स इलेक्ट्रिसिटी एंड लैक ऑफ एक्सपर्ट एक्सेट्रा. ये सारी लिमिटेशन है क्योंकि कोल रिजर्व्स को डायनामाइट के थ्रू एक्सप्लोर करना और फिर जो है उसको एक्सट्रैक्ट करना ये हमारे लिए शायद अभी डिस्कस करना बहुत ईजी है लेकिन जब डीप डाउन ग्राउंड रियलिटीज की तरफ जाते हैं तो ये आसान नहीं है. ये पीस ऑफ केक नहीं. इट्स रियली वेरी डिफिकल्ट. एंड जब हम इसके मिनरल रिसोर्सेज में हम पढ़ेंगे कि माइनर्स की जो है किस तरीके से उनकी लाइफ जो है वो खतरे में होती है वो भी हम पढ़ेंगे कि वॉट आर द थिंग्स दैट दैट ब्रिंग्स द लाइफ ऑफ अ माइनर इन डेंजर. ओके सो Yeah, so these are the things, these are the reasons. If you ask yourself why coal is imported from any other country, so these are the reasons. Because low quality coal is, we import it so that we can blend it with poor quality coal and get a productive use. Thirdly, coal reserves, because coal to extract is difficult, so explore it. You need experts, resources, like electricity, funds, infrastructure, etc. जो हमारे पास लिमिटेड क्वांटिटी में मौजूद है. ठीक है. अराउंड एक मिनट रह गया. पाकिस्तान में जो कोल फील्ड्स मौजूद है, अच्छा आपके पास मैप होगा, मैप में कोल फील्ड्स लोकेटेड है. जरूरी है कि आप जरा इनकी मेजर जो कोल फील्ड्स है एटलीस्ट उनकी लोकेशन याद रखें कि अगर मैप वगैरह आपको आ जाए आपके कैबिनेट के पेपर में तो आप उसको लोकेट कर सकें. जो कोल फील्ड्स पाकिस्तान में पाए जाते हैं प्रोमिनेंट वंस आर द कोयचा कोल फील्ड्स एंड लोअर सिंध कोल फील्ड एंड सॉल्ट रेंज. यहाँ पे इन एरियाज में जो है कोल के डिपॉजिट जो है वो अच्छे खासे क्वांटिटी में पाए जाते हैं. अब कोल इज डन फ्रॉम माय साइड. नेक्स्ट क्लास में हम लोग ऑयल को स्टडी करेंगे. ठीक है. ऑयल को किस तरीके से ट्रांसपोर्ट किया जाता है, ऑयल की क्या इंपॉर्टेंस है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. और आपने क्या करना है, आपने रिकॉर्डेड वीडियो में से कोल के रिलेटेड जितना भी लेक्चर है वो कॉपी कर लेना है. कोल टर्म सिलेबस को कॉपी करना है. अगर आप जैसे एज सून एज पॉसिबल यू गेट योर जर्नल यू नीड टू मेक अ प्रॉपर नीट एंड क्लीन जर्नल एज वी यूज टू डू इन स्कूल बिकॉज आप लोगों की कॉपीज मंगाई जाएंगी स्कूल में और फिर मैं चेक करूंगी और फिर आप लोग वापस उसको लेंगे कलेक्ट करेंगे फ्रॉम स्कूल. सो आई बी चेकिंग योर कॉपीज फ्रॉम नाउ ऑन. तो मेक श्योर कि आप तमाम काम को बहुत नीटली और प्रॉपरली करें अब से क्योंकि मैं आप चेकिंग करूँ. ठीक है. और ये जो पूरा पूरी जो रिकॉर्डेड वीडियो है ये होमवर्क 14 अपलोड हो जाएगी तो आप लोग वहाँ से लेक्चर